हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम ख़राब टाइप सी चार्जर पिन को निकाल करके हम इसमें एक नया टाइप सी चार्जर पिन लगाएंगे। आप इस वीडियो को देखिए किस तरह से निकालते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आप एक इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप किसी भी चार्जर पिन को निकालते हैं तो आप उसमें बारीकी से काम करें, जिससे कि आगे चल के जो पिन होता है चार्जर पिन का, कोई भी पिन टूटे ना या कोई भी ऐसा कुछ ख़राब ना हो। दोस्तों, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मोबाइल चार्जर पिन को आप बहुत मजबूती के साथ लगाएं, जिससे वो कोई भी चार्जिंग लगाए तो टूटे ना, और सभी टाकों को आप सोल्डिंग की मदद से अच्छे से उसे फिक्स करें ताकि आगे चल के कोई भी दिक्कत ना हो।